हर खांसी आम नहीं होती। ये 5 इलामात बताती हैं कि आपकी खांसी ज़्यादा संगीन हो सकती है। अगर आपकी खांसी 3 हफ्तों से ज़्यादा रहे तो ये दमा, ब्रोंकाइटिस या टीबी की इलामत हो सकती है। खांसी के साथ खून आना, इसे नज़रअंदाज ना करें। ये फेफड़ों के कैंसर या किसी ख़तरनाक इन्फेक्शन की निशानी हो सकती है। अगर खांसी के साथ सांस लेने में दुश्वारी या घरघराहट हो तो ये सीओपीडी या दिल की बीमारी की इलामत हो सकती है। बगैर वजह के वज़न कम होना या थकावट के साथ खांसी, ये फेफड़ों की बीमारी या कैंसर की तरफ इशारा हो सकता है। खांसी के साथ रात को पसीना आना और बुखार, ये टीबी या किसी और इन्फेक्शन की इलामत हो सकती है। अगर आप में ये इलामात हैं तो फ़ौरन डॉक्टर से रब्ता करें।